साफ कर लेते हैं। तो साफ करते से मेरे हाथ में ये क्या क्या देखते हैं गाइस क्या है। तो सबसे पहले अपना रोज का क्या है, सीजर, तो डस्ट साइड टेप लगी है। तो पता नहीं फ्लिपकार्ट की तरफ से आया गाइस, फ्लिपकार्ट और लोगों को ये मिलता है। तो अपन अब इसे फाड़ते हैं। तो गाइस अब हमने इसे फाड़ लिया है। तो ऐसे तो कटेगा नहीं, तो अपना 2.5 किलो का हाथ किस काम आएगा गाइस। तो ये फट गया है, ये फट गया है गाइस, ये निकल नहीं देगा, निकल गया गाइस। अरे ये दिया इसको तो पन्नी से पन्नी दिया, तो खड्डा है कुछ देखते हैं। ओह ये तो मोबाइल ट्राइपॉड स्टैंड है, कितने दिन से था ये, हटाओ साइड में। ये अभी हम लेते हैं तो सबसे पहले इसके ऊपर ट्राइपॉड की फोटो। गाइस यहाँ पे पूरे ऐसा कुछ ट्राइपॉड रहेगा और ये ट्राइपॉड 3110। और यहाँ पे देखते हैं हम, यहाँ पे ऐसी 3 वेव पेंडिंग सेक्शन लेज क्विक लॉक रूबर लाइट पिक। इसको आप अपने मर्जी से आप इसको फ्लेक्सिबल भी कर सकते हो, जितना भी आपको होना आपकी मर्जी। और आप इसको आपको लगाने का होल्डर भी दिया है और फ्लेक्सिबल भी है इससे। और आप नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ ऐसे कुछ 2 कूपन मिले हैं। अगर आप 50 रुपीज़ का कैशबैक दोगे तो आप 1000 तक जीत सकते हो। ठीक है, इससे आप ऐसे लगा भी सकते हो। मैं टाइट कर लेता हूँ। आप अपना ट्राइपॉड जितना भी लंबा होता है, तो फिलहाल मैं इसे टाइट कर लेता हूँ। और फिर आपको ये जो नीचे वाला नॉब है आपको इसे पकड़ लेना है अच्छे से और अब फिट करना है। तो मैं इसे फिट कर लेता हूँ तब तक। ऐसे आपको ऐसे गोल गोल घुमाना रहता है, तो आपको ऐसे गोल घुमाना रहता है। तो गाइस ट्राइपॉड का फाइनल लुक, ट्राइपॉड का फाइनल लुक कैसा है। मैं ये वाला अपने मोबाइल लगा दो अपने वाला, तो आप इस तरीके से भी लगा सकते हो। देखो गाइस कितना प्यारा दिख रहा है ना। और आप कुछ इस तरीके से भी कर सकते हो इसको, कुछ आप इस तरीके से थोड़ा सा टेढ़ा होगा, कुछ आप ऐसे भी कर सकते हो। ये देखो गाइस आप ऐसे भी कर सकते हो इसको। और अब हम इसकी टोटल लेंथ ले लेते हैं। हम इसकी टोटल लेंथ देख लेते हैं। तो गाइस अब मैं आपको बता दूँ कि खुलता कैसे है। तो ऐसे आपको करना है, तो सबसे पहले ऐसा कर लेना, ये बंद कर दो। गाइस इतना लंबा हो जा रहा है, तो हम ऐसे आप इसे ऐसे कर सकते हैं। हम इसे ऐसे भी कर सकते हैं गाइस। इसकी टोटल लेंथ 1000 है टोटल। और आप इससे बड़ा छोटा भी कर सकते हो अपने हिसाब से। यार गाइस इसको देखो, ये अपने मस्ती में खोया है यार, ये देखो। तो आप कुछ ऐसे भी कर सकते हो, ट्राइपॉड को ऐसे भी कर सकते हो, आप हर जगह से रोटेट कर सकते हो इसको। और एक ध्यान रखना, आप इसे थोड़ा सा ढीला
हर एक नॉब को आप थोड़ा थोड़ा ढीला कर लेना। अगर आप वैसे टाइट में करेंगे तो यहाँ से आपका क्रैक भी हो सकता है। तो अगर हर एक नॉब थोड़ा सा ढीला कर लेना, तो आप फिर इसे आप ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी वीडियो बना सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे तो कर ही सकते हो, तो कोई बात नहीं। और अगर आप इसको छोटा करना है तो जैसे मैं थोड़ा भी कर सकती हूँ। तो अगर आप कहीं गाँव गवान यानी कि एमपी में गए तो ये आपके बहुत काम में आएगा। तो गाइस इस तरीके से दिखता है, ऐसे भी आप ऐसे कर सकते हो। रिकॉर्डिंग पे ये बिल्कुल नहीं दिखे ना, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, पर ध्यान रहे आप हर एक नॉब को थोड़ा थोड़ा लूज कर देना। अगर आप नहीं करोगे तो ये टूट भी सकता है। और ये जो गाइस कैमरामैन आओ इधर आओ गाइस, तो अगर ये वाला जो लिक्विड है, अगर ये जो बॉल है अगर ये बीच में आ गया तो समझ लो आपका कैमरा भी सीधा है करके। अगर ये बॉल आड़ा टेढ़ा हो रहा है तो समझ लो नहीं आएगा। कैमरा तो सही दिख रहा है ना अपन। तो गाइस कुछ ऐसे भी कर सकते हो। ये बॉल है, ये अगर आपका बीच में आ गया तो आप समझ जाना कि ये आपका ट्राइपॉड एकदम सीधा लगा है गाइस। तो इसकी टोटल लेंथ तो मैंने आपको बता ही दी है। अगर इसमें सब डिटेल्स दिए गाइस, आप इसमें चेक कर सकते हो कितना हुआ कि नहीं हुआ। तो गाइस हम इसको शॉर्ट लिस्ट ले लेते हैं। फिर हम आपको ये भी बताएंगे अगर आप इसके ऊपर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।